देखिए ठंड का मौसम आते ही कुछ भी ऐसे बर्फबारी होने लगती है और जिसकी वजह से कार के ऊपर बर्फ जम जाता है। लेकिन ये जो ट्रक्स होते हैं ये ट्रक्स बर्फ से पहले ही अपनी गाड़ी में बहुत ज़्यादा बालू गिट्टी वगैरह बोरे भर कर रख लेते हैं। तो अब सवाल ये था कि ये ट्रक वाले बालू गिट्टी वगैरह रखते क्यों हैं ट्रक में, सब कुछ आपको बताएंगे। लेकिन अगर अभी अपनी मम्मी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। तो देखिए ऐसा इस वजह से क्योंकि जो बर्फ़ में गाड़ियाँ कुछ भी ऐसे पिछलते हुए चल जाते हैं जिसकी वजह से एक्सीडेंट भी हो जाता है और कोई को भी तो जान भी चली जाती है। तो ऐसे सिचुएशन ना आए जिसकी वजह से इनके टायर में गिट्टी कुछ वैसे ऐसे गिरता है जिसकी वजह से टायर का ग्रिप बना रहे और गाड़ी आराम से कंट्रोल होकर चलता रहे कुछ